Thanks God, finally I got my brand new Honda City luxurious car sunroof model और बहुत अच्छा लग रहा है. थैंक यू सो मच. थैंक्स एवरीवन. ड्रीम लिया था और उसके लिए काम करना स्टार्ट किया और कहते हैं ऊपर वाले के घर में देर है बट अंधेर नहीं है. जिस कलर के लिए मैं इतने दिनों से वेट कर रहा था और वो कलर मुझे मिल चुकी है और अब मैं इस कार को लेके अपने घर के लिए रवाना हो रहा. और इस कार को इतना हम इस कार को इतना हम काम करेंगे इस कार से कि आने वाले कल में और भी बेहतर से बेहतर कार लेंगे. और थैंक यू सो मच एवरीवन. थैंक्स करना चाहूँगा उस ऊपर वाले खुदा का, परमात्मा का, गॉड भगवान का. और थैंक्स करना चाहूँगा सारी अप्लायंस का, अजय शाह सर, और इवन बात करूँ साहिल सर, सौरभ सर, इंजीनियर गुरिंदर सर. और थैंक्स करना चाहूँगा मलन सर का, क्योंकि इन सब के आशीर्वाद से, इनकी ब्लेसिंग की वजह से ये आज सारा कुछ हो पा रहा है. थैंक यू सो मच ऑल मेरी प्यारी डाउनलाइन. थैंक यू सो मच एवरीवन. थैंक्स अ लॉट. थैंक यू. नीचे उतारेंगे सर, नीचे उतारेंगे.